الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد برادران عزیز اس عشرے محرم الحرام میں ہمارا عنوان گفتگو ہے مقام ختم نبوت اور انسان. کل کی گفتگو تمہید میں گزر گئی لیکن تمہید میں بھی کچھ باتیں ضرور موضوع سے متعلق گزارش کی گئیں. اصل مسئلہ اس وقت سمجھنے سے تعلق رکھتا ہے, وہ یہ ہے کہ انسان چاہے کسی دور کا انسان ہے, چاہے وہ ہزاروں برس پہلے کا انسان ہو یا آج کا انسان ہو یا ہزاروں برس بعد آنے والا انسان ہو, وہ ضرورت نبوت سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. کبھی بھی انسانی معاشرہ, عالم بشری ضرورت نبوت سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. بے شک میں ضرورت نبوت کہہ رہا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. علمی بحث و گفتگو کا جو لوگ ذوق رکھتے ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ ایک ایک لفظ کے فرق سے بحث کی جہتیں مڑ جاتی ہیں. بے شک بے شک. نبوت کا لازمہ نبی ہے, بے شک نبی کا لازمہ نبوت ہے, مگر میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ انسانی معاشرہ کبھی بھی نبی سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ. میں یہ کہہ رہا ہوں انسانی معاشرہ کبھی بھی نبوت سے بے نیاز. واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نبوت سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. اور اس عنوان کو ظاہر ہے کہ مقام ختم نبوت تک پہنچنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں اصل نبوت پر گفتگو کرنی ہوگی, بے شک اس کے بعد ختم نبوت کی بات ہے. لیکن اس پورے موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے ہم نے تبرکاً اور تیمناً قرآن حکیم کی جس آیت کا انتخاب کیا ہے وہ سورہ مبارکہ کہف کی آخری آیت. سورہ کہف قرآن مجید کے اسی سورے کی اس آخری آیت کا انتخاب میں نے اس لیے کیا کہ یہ ایام ایام حسین ہیں.
सूरह कहफ की तिलावत सर मुबारक हुसैन ने नोट नेज़ा पे की। ये शुआरा का बयान नहीं है, सिर्फ नौहा निगारों ने, मरसिया निगारों ने, शायरों ने या जाकिरों ने ये बयान नहीं पेश किया है कि नों के नेज़ा पर सर मुबारक हुसैन सूरह कहफ की तिलावत। मुअर्रिखीन का बयान, ये बयान तो मुअर्रिखीन का बयान है। और इस नुक्ते नज़र से मौका नहीं है, लेकिन आइंदा कभी अर्ज़ करूँगा, इस मौजू पर मैंने लिखा है, तकरीर में अभी उस तफसील से पेश नहीं किया है इस मौजू को कि अज़ अव्वल ता आखिर सूरह मुबारक कहफ की बिल्कुल इब्तदाई आयतें, बिल्कुल शुरू की आयतें भी अपने मानी व मफहूम के एतबार से, अपने मंतूक के एतबार से ये हकीकत समझा देती हैं कि इसी सूरह का इंतखाब क्यों किया ना। बहरहाल ये सूरह मुबारक कहफ की आखिरी आयत है और ख़ुद इस आयत में गुफ्तगू के अबआद बहुत ज़्यादा हैं। قل انما انا بشر مثلكم اے میرے نبی، اے میرے رسول، اے میرے حبیب، کہہ دیجئے کہ میں تو تمہارا جیسا ایک بشر ہوں۔ اس فقرے سے بہت سی بحثیں جڑی ہوئی ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہ بشریت رسول کے معنی کیا ہیں؟ رسول بشر ہیں یا رسول ما فوق بشر ہیں؟ یہ بحثیں جڑی ہوئی ہیں۔ بشر خاکی بشر ہیں، نبی خاکی بشر ہیں یا نوری بشر ہیں؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ بحثیں جڑی ہوئی ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ لیکن میں ابھی گفتگو کے اس مرحلے میں یا آج کی قسط میں یہ بحثیں نہیں چھیڑوں گا، میں سادہ طور پر ترجمہ عرض کر رہا ہوں۔ قل انما انا بشر مثلکم، کہہ دیجئے۔ اب یہ کہہ دیجئے میں خود بہت سے اسرار پوشیدہ ہیں۔ واہ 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 واہ، اگر سب کی سمجھ میں یہ بات آ رہی ہوتی اس وقت کہ یہ ہمارے ہی جیسے ہیں تو یہ کہلوانے کی ضرورت پیش نہ آتی۔ کہہ دیجئے کہ میں بشر ہوں تمہارا ہی جیسا ہوں، بشر ہوں۔ قل انما انا بشر۔ اب دیکھیں میری ایک مجبوری یہ بھی ہے کہ گفتگو کو وقت کے اندر ختم کرنا ہے، میری دوسری مجبوری یہ ہے کہ گفتگو کو اس سطح پر رکھنا ہے کہ جس سے تمام سامعین فائدہ اٹھا سکیں، ورنہ اگر صرف اس فقرے کی نحوی، صرفی اور بلاغی وضاحت کی جائے کہ اس میں کون سا کلمہ کہاں پر آیا ہے اور اس سینٹنس کے کمپوزیشن سے کیا کیا مفاہیم سامنے آتے ہیں تو بحث بالکل دوسری سطح پہ ہو۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ بیشتر سامعین یا تمام تر سامعین عربی گرامر کی تمام نزاکتوں سے واقف ہیں، اس لیے جس طرح سے بھی مجھ سے ممکن ہو سکے گا وہ نکات آپ تک منتقل کروں۔ کہہ دیجئے کہ میں قل انما انا بشر
कह दीजिए कि मैं बस बशर हूँ मिस्लुकुम तुम्हारा जैसा। قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي میرا وصف یہ ہے کہ میری طرف وحی کی جاتی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ یوحى الی یہ جملہ جو ہے یہ صفت ہے وصف ہے بشروں کے لیے قل انما انا بشر مثلكم پہلی صفت یوحا الی دوسری صفت صفت یہ ہے کہ میری طرف وحی کی جاتی ہے کیا وحی کی جاتی ہے انما الہکم الہ واحد کہ بس تمہارا رب ایک ہی ہے تمہارا معبود ایک ہی ہے ایک ہی ہے معبود یعنی پیغام توحید مجھے دیا جاتا ہے اور کس لیے دیا جاتا ہے کہ فمن کان یرجو لقاء ربہ بے شک جو بھی اپنے رب سے ملاقات کا خواہش مند ہو واہ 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 سبحان اللہ آرزو مند ہو فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا تو اسے چاہیے کہ وہ عمل صالح انجام دے اور مکمل طور پر شرک سے بچے واہ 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 ذرہ برابر بھی اپنی عبادت میں اپنی اطاعت میں اپنی بندگی میں شرک کو راہ نہ دے بے شک یہ ظاہری ترجمہ ہے ظاہر ہے کہ اس میں یوحا الیہ کا فقرہ کہ میری طرف وحی کی جاتی ہے یہ خود ذہن کو ملتفت کر دیتا ہے مستقل طور پر بحث وحی و نبوت کی طرف اگرچہ دوسرا فقرہ عمل صالح اور اس سے بھی پہلے فمن کان یرجو لقاء ربہ عرفا نے اس آیت کے ضمن میں لقاء رب کی گفتگو کی ہے لقاء رب پروردگار سے ملاقات یہ کوئی خصوصی ملاقات کی بات نہیں ہے یہ منشور عمومی ہے توجہ رہے یہ منشور یہ اعلان یہ دعوت یہ مجدہ عمومی ہے سب کے لیے صرف مصطفیٰ جیسے انسانوں کے لیے نہیں ہے صرف مرتضیٰ جیسے انسانوں کے لیے نہیں ہے توجہ رہے آپ کی ہمتوں کو للکار رہا ہوں آپ کے حوصلے کہاں ہیں آپ کی ہمتیں کہاں ہیں مرد کار بنیے ہمت بلند کیجئے حوصلہ بلند کیجئے آپ کے لیے ہے یہ پیغام فمن کان یرجو لقاء ربہ جو بھی اپنے رب کی ملاقات کا خواہش مند ہو کیا فیضان ربوبیت ہے مایوس نہ ہو کسی قدم پر مایوس نہ ہو زندگی کے کسی موڑ پر مایوس نہ ہو فمن کان یرجو لقاء ربہ یہ لقاء رب کی بحث ہے پروردگار سے ملاقات پروردگار کے محضر میں محضر رب میں حاضری حضوری بارگاہ پروردگار میں بارگاہ حق میں حضوری باریابی اس بارگاہ میں باریابی یہ باریابی کی راہ سب کے لیے کھلی ہوئی ہے باریابی کا راستہ اور دروازہ سب کے لیے کھلا ہوا ہے شرط کیا ہے کیسے باریابی ہوگی تبھی باریابی ہوگی جب اس کے پیچھے پیچھے چلے کہ جس پر یہ وحی نازل ہوتا ہے سبحان اللہ سبحان وحی نازل ہوتی ہے واہ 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 جو صاحب وحی بشر بے شک دیکھیے ضرورت نبوت پر کل میں نے عرض کیا کہ اس گفتگو کا سیاق و سباق کیا ہے ہر گفتگو کے لیے ایک فریم آف ریفرنس ہوتا ہے بے شک عموم
عموماً جو لوگ بہت زیادہ اکیڈمک بحثوں سے مانوس ہیں وہ جانتے ہیں کہ اس کے معنی کیا ہیں. ہر بحث کا ایک فریم آف ریفرنس ہوتا ہے, اس سے باہر گفتگو نہیں جانی چاہیے, تبھی وہ گفتگو معنی خیز ہوتی ہے. ممبروں کی گفتگو عام طور پر ممبروں کی گفتگو کو بس عمومی فن خطابت کا حصہ سمجھا جاتا ہے. عمومی فن خطابت کے تقاضے کچھ اور ہیں. بے شک عمومی فن خطابت کے تقاضے یہ ہیں کہ خطابت کی بنیاد صرف مشہورات و مقبولات پر رکھا جائے, یعنی جو مشہور باتیں ہیں, جو مشہور روایتیں ہیں, جسے جن باتوں کو آلریڈی انسانی ذہن قبول کر چکا ہے, انہی پر گفتگو کا دار و مدار رکھا جائے. یہ عام فن خطابت کا اصول ہے کہ خطابت کا خمیر جو اٹھتا ہے وہ مشہورات سے یا مقبولات سے جو باتیں قبول کر لی گئی ہیں ان پر. لیکن ممبر حسینی کی خطابت کے تقاضے کچھ اور ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ممبر حسینی نہیں ہے, جیسے میں نے کل اس عالم کے لیے کہا تھا, یہ عالم عالم عباس کہلاتا ہے, عالم حسین کہلاتا ہے, پرچم حسینی کہلاتا ہے, مگر یہ ہے کیا در حقیقت؟ یہی پرچم اسلام ہے, یہی پرچم توحید ہے, یہی پرچم نبوت ہے. اسی طرح یہ ممبر کہلاتا ہے ممبر عزا, یہ ممبر کہلاتا ہے ممبر حسینی, مگر یہ ممبر ہے ممبر صاحب سلونی. یہ ممبر ہے ممبر صاحب وحی نبوت. یہ ان کی یادگار, یہ شبیہ ہے ان کی یادگار. اور میری سمجھ میں نہیں آتا کہ جو لوگ شبیہوں کے منکر بھی ہیں وہ ہر مسجد میں ممبر کی شبیہ ضرور بنا. وہ تہذیب جو ہمیں ملی دربار نبوت سے, اس تہذیب کی جو خاص چیزیں ہیں, خاص علامتیں ہیں, ان میں سے ایک ممبر ہے. اور ہر مسجد کا ممبر دیکھ کر مجھے ممبر کی پوری تاریخ یاد آ جاتی ہے. ہر وہ ممبر یاد آ جاتا ہے جس پر نبی نے کبھی بھی کوئی کلام کیا ہو, چاہے وہ پتھر کی چٹانوں سے بنایا گیا, چاہے وہ ریت کا ٹیلا ہو, چاہے وہ کجاووں کا ممبر ہو, تمام ممبر یاد آتے چلے. بے شک یہ ممبر دراصل وہ یادگار ہے کہ جو صاحب وحی و نبوت کی یادگار, اس کی شبیہ ہے. تو اس ممبر پر جو خطابت ہو اس خطابت کا معیار عمومی خطابت سے بہت مختلف ہونا چاہیے. اور اگر آپ اس جملے کو اس کی صحیح اسپرٹ میں قبول کریں تو میں عرض کروں کہ عام خطابت بت پرستانہ اگر ہو تو ممبر کی خطابت بت شکن خطابت ہونی چاہیے. عام خطابت میں بت سازی کا عنصر ہوتا ہے,
इसलिए कि मशहूरात और मकबूलात पर उसकी बुनियाद होती है। लेकिन मेंबर नबवी, मेंबर हुसैनी, मेंबर इस्लाम, ये बुत शिकनी की स्पिरिट रखते हैं। जहनों के अंदर जो बुत हैं, दिलों के अंदर जो बुत हैं, वो बुत टूटने चाहिए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वो बुत टूटने चाहिए। बेशक। तो इसका एक लाजिमा ये है कि हम सिर्फ मशहूरात तक महदूद ना रहें, मकबूलात तक महदूद ना रहें, जो बातें पहले से मुआशरे में राइज हो गई हैं उनसे बुलंद होकर गुफ्तगू हो। बेशक। और उसके लिए ज़रूरी यह है कि जिस कदर ज़्यादा से ज़्यादा हमारा रवैया खालिस इल्मी होता चला जाए बेहतर है। इसलिए कि असल सरचश्मे इल्म वही नबुवत है। बेशक। इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा था कि मेरी गुफ्तगू एकेडमिक अंदाज लिए हुए रहेगी तो आपकी तबीयतों पर गरा न गुजरे, मरहला ब मरहला आगे बढ़ेगी। हम अर्ज़ करेंगे कि कितने दानिश्वरों ने, कितने उलमा ने, कितने मुफक्किरीन ने, कितने मुसन्निफीन ने नबुवत के ताल्लुक से क्या क्या बातें की, नबुवत का तसव्वुर लोगों ने अपने जहनों में क्या कायम किया और हकीकत में नबुवत का तसव्वुर क्या होना चाहिए, ज़रूरत नबुवत पर ब्राह्मणों ने इनकार किया और वहाँ दो शाखों में बहस बढ़ गई। कुछ कहते हैं कि नबुवत की ज़रूरत के मुनकर हैं, कुछ कहते हैं नबुवत के इम्कान ही के मुनकर हैं। इम्कान और ज़रूरत खुद दो चीज़ें हैं, एक चीज़ मुमकिन हो सकती है, ज़रूरी नहीं हो सकती। मुमकिन है कि एक शय मुमकिन हो, ज़रूरी ना हो। हर मुमकिन ज़रूरत थोड़ी होती है, लेकिन अगर कोई इम्कान ही का मुनकर हो कि नहीं नबुवत मुमकिन ही नहीं है तो वो एक मसला अलग है। दो शाखें हैं भाई, बरहमनों में एक गरोह वो है जो कहता है कि जरूर नबुवत मुमकिन ही नहीं है, इम्कान नबुवत नहीं है। दूसरा गरोह कहता है ज़रूरत नबुवत हमें नहीं है। ये दोनों नज़रिए पैदा हुए इसलिए कि वहाँ फलसफे तौहीद ही तहरीफ का शिकार हो गया। हकीकत तौहीद अच्छी तरह वाज़े नहीं हो सकी। हमारे यहाँ बाज़ फलासफा ने, बाज़ उरफा ने जिस चीज़ को वहदतुल वजूद के नाम से पेश किया वो वहाँ वेदांत के नाम से है, और चूँकि वो मस्ख शुदा तसव्वुर है तौहीद का इसलिए वहाँ हुलूल का, इत्तेहाद का नज़रिया कायम हो गया। खुदा हर चीज़ में गोया हुलूल कर सकता है, खुदा हर शय के साथ मुत्तहिद हो सकता है। जहाँ हुलूल और इत्तेहाद और इस तरह के बातिल तसव्वुरात और नज़रियात कायम हो जाएँ तो फिर वो कहते हैं नबुव्वत की ज़रूरत नहीं है, या हर शय को इस तरह मजहर हक़ और मजहर तौहीद समझ लिया जाए कि जो गलत तसव्वुर है, बातिल तसव्वुर है, गैर हकीकी तसव्वुर है तो फिर मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। हुकमा ने, उरफा ने, मुतकल्लिमीन ने अपनी अपनी सतह पर गुफ्तगू की। उरफा वो कहलाते हैं कि जो इल्म इरफान और इल्म तौहीद में बहस करते हैं। मुतकल्लिमीन वो कहलाते हैं जो इल्म कलाम में बहस करते हैं। सुभान अल्लाह। हुकमा वो कहलाते हैं जो इल्म हिकमत या फलसफे में बहस करते हैं। ये तीनों उलूम अलग अलग हैं, एक को दूसरे में मिलाने की और खल्त मल्त करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। हर गरोह ने अपनी अपनी सतह पर नबुवत की ज़रूरत को साबित करने की कोशिश की। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उनके नज़रियात को भी देखेंगे कि क्या कहते हैं, मगर क़ुरान मजीद ने नबुवत को एक वजूदी हकीकत के तौर पर पेश किया। قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي, कह दीजिए कि मैं बशर हूँ तुम्हारा जैसा, मगर मुझ पर वही नाजिल होती है।
मैं साहिब वही हूँ, वही एक वजूदी हकीकत के तौर पर पेश किया है कुरान। जो चीज वजूद रखती हो उस चीज के लिए बड़ी नजरिया साजी की जरूरत नहीं रह जाती, सिर्फ अपने ज़ौक़ निगाह को, अपनी फहम को, अपने इल्म को, अपनी अक्ल को उस सतह तक बुलंद करने की ज़रूरत होती है कि जो उस शय का की सतह वजूद हो। कोई ऐसा फ़र्द चाहिए, कोई ऐसा मर्द चाहिए जो ये कह सके, जब कहने वाला कहे मैं साहिब वही हूँ, मैं साहिब नबूवत हूँ, तो कोई आगे बढ़कर ये भी कह सके कि मैं वो हूँ जो नबूवत का नूर देखता हूँ अपनी आँखों से, मैं वो हूँ जो नबूवत की खुशबू सूंघता हूँ। सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद। पढ़ लीजिए जाकर नहजुल बलागा। एक और बुलंद نبوت کا نور دیکھ سبحان اللہ سبحان اللہ نبوت ایک وجودی حقیقت بے شک نبوت ایک وصف ہے اور کیا ہے اس کی ضرورت کیا نبوت کی ضرورت کیا یہ وصف کیوں پیدا کیا خالق اگر پروردگار عالم یہ چاہتا کہ انسان اسی طرح اس کی اطاعت کرے جس طرح جمادات کرتے ہیں تو پروردگار کے لیے کوئی مشکل نہ تھا۔ اگر پروردگار عالم یہ فیصلہ کر لیتا کہ انسانوں کو اسی سطح پر رکھنا ہے جس سطح پر صحرا کے ذرے ہیں، ریگ صحرا کی طرح یا پانی کے قطروں کی طرح یا پہاڑوں کی طرح انسانوں کو اپنا مطیع رکھنا ہے، جو مصلحت ان کے وجود سے وابستہ ہے وہ مصلحت پوری ہو کر رہے گی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بدریا سمندر وجود رکھتے ہیں بے شک، جو اللہ کی حکمت ان سے وابستہ ہے واہ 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 وہ حکمت پوری ہو کر رہے بے شک۔ پانی خلق اس لیے کیا ہے کہ وہ آگ کو بجھا دے، پانی آگ کو بجھاتا رہے گا۔ پانی خلق اس لیے کیا ہے کہ پیاس کو بجھا دے، وہ پیاس بجھاتا رہے گا۔ جو بھی حکمتیں پانی سے وابستہ ہیں وہ پوری ہوتی رہیں گی۔ پانی کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ پیاس بجھا تو سکتا ہو مگر نہ بجھائے۔ پانی میں پیاس بجھانے کی صفت ہے مگر وہ یہ فیصلہ کر لے کہ میں ان کی پیاس بجھاؤں گا ان کی نہیں بجھاؤں گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پانی کو یہ اختیار نہیں، یہ فیصلہ کرنے کا اسے حق نہیں۔ پانی کو بس یہ کرنا ہے کہ جو بھی اس کے پاس آ جائے اس کی پیاس بجھائے۔ آگ کا کام ہے حرارت بخشنا، وہ حرارت عطا کرے جو بھی اس کے قریب آئے، اسے حرارت ملے گی، اسے روشنی ملے گی۔ اور اگر زیادہ قریب آ جائے تو آگ کا کام ہے جلانا، وہ جلا کر رہے گی، وہ یہ نہیں دیکھے گی کہ ان کا دامن جلانا ہے ان کا بچانا ہے۔ واہ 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 واہ
आज ये फैसला नहीं करेगी कि इनका दामन बचाना है इनका नहीं बचाना है। कानून इलाही है, जो हिकमत जो मसलहत आग से वाबस्ता है वो पूरी हो कर रहेगी। और फरमाया आपने, अब अगर कहीं किसी को आग में डाल दिया जाए फिर भी ना जले तो वो आग का वस्फ नहीं कहलाएगा। इसलिए कि आग को तो इख्तियार ही नहीं है कि वो किसी को जलाए और किसी को न जलाए। वहीं ज़हन बशरी पुकारेगा कोई और है जो आग को तासीर दे भी सकता है, आग से तासीर ले भी सकता है। ये जो मुअज्जज़ात हैं ना, मुअज्जज़ात इसीलिए हैं कि मुअज्जज़ात साहिबे मनसब को भी पहचनवाते हैं और खालिक़े कायनात हज़रत हक़ सुभानहू व तआला माबूद बर हक़ को उसे भी पहचनवाते हैं। फौरन ज़हन जाएगा कि आग तो ये काम नहीं कर सकती, आग ये तमीज़ नहीं रखती, आग ये फ़र्क नहीं कर सकती कि एक का दामन जलाए और एक का दामन न जलाए। पत्थर को जबान देकर उस पर मोहर लगा दी गई है, पत्थर बोल नहीं सकता, उसमें तमीज नहीं है कि इनसे बोलेंगे या इनसे। मगर अगर किसी को देखकर पत्थर गोया हो जाए बस फैसला हो जाएगा कोई और ताकत है। बहरहाल जितनी चीजें हैं वो सब जो हिकमत जो मसलहत उनसे जुड़ी हुई है वो उस हिकमत और उस मसलहत को पूरा करेंगे कहरी तौर पर, कहरी तौर पर वो मसलहत पूरी होगी। इल्ला हजरत इंसान, ये इंसान है जो फायदा पहुंचा सकता है मगर नहीं पहुंचा सकता। ये इंसान है जो रहम कर सकता है मगर नहीं कर सकता, ये इंसान है जो मदद कर सकता है मगर नहीं कर सकता, ये इंसान है जो खैरात कर सकता है मगर नहीं कर सकता, ये इंसान है जो मसावात बरत सकता है मगर नहीं बरतता। ये इंसान, इंसान को इरादा देकर इख्तियार देकर इस मंजिल पर लाया गया। अब आप कहेंगे क्यों लाया गया, बाज़ हज़रात पूछते हैं उस सवाल को बहुत दूसरी सतह पर, मैं यहीं एक जुमला कहकर आगे बढ़ जाऊं। आप खुद फैसला कर दीजिए, खुदारा आपको पत्थर की सतह पे रहना अजीज है या इंसान की सतह। हकीमाना दलीलें, फलसफियाना मुशगाफियाँ, मंतकी इस्तेदलाल सब एक तरफ, वो सब एक तरफ। विजदान बताइए आपका विजदान क्या कहता है, आपका शऊर ज़ाहिरी क्या कहता है, फौरन आपका दिल क्या कहता है कि आपको उस तरह होना चाहिए था पत्थर जैसा या इंसान। आपको गुलाम होना, गुलामी पसंद है या आज़ादी, आपको जिंदान पसंद है या खुली हुई फजा, आपके हाथ बंधे हुए हों ये पसंद है या आपके हाथ खुले हुए हों ये पसंद है। ये लुत्फ है उसका, लुत्फ कि उसने आपको इरादे और इख्तियार से सरफराज फरमाया। लेकिन खुद परवरदिगार आलम ने एक उसूल मुकर्रर किया है कि जब किसी पर लुत्फ करो, एहसान करो, नेकी करो तो फिर थोड़ी नेकी ना करो। किसी के साथ सुलूक करो तो पूरा सुलूक करो, अधूरा सुलूक ना करो। तालीम दी गई है हमें,
हदीथ नबवी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हुस्ने सुलूक करो तो पूरा हुस्ने सुलूक करो, ये अखलाकियात है। तो परवरदिगार आलम ने जब लुत्फ किया तो लुत्फ करके छोड़ नहीं दिया। पहले मरहले में एक लुत्फ ये था कि वजूद अता फरमाया, एक लुत्फ ये था कि फिर हमें इख्तियार अता फरमाया, शुऊर अता फरमाया, इरादा अता फरमाया। ये लुत्फ ना तमाम रह जाता अगर इरादा और इख्तियार दे देने के बाद फिर अज़राहे करम ये भी ना बता दिया जाता कि हमने इरादा तो दिया है तुम्हें, इख्तियार तो दिया है तुम्हें, मगर देखो इख्तियार करने की राह क्या है। माँ बाप अपने बच्चों की तरबियत इस तरह करते हैं कि कभी कभी उन्हें तनहा भेज देते हैं, ये लीजिए पैसे जाइए जाइए, किताबों का मेला लगा हुआ है मसलन, देख के आइए, मगर देखिए ये सुन लीजिए कि किताबों का इंतखाब कैसे करते हैं। अभी आप बच्चे हैं, अभी आप स्टूडेंट हैं, आप खुद जाइए ताकि ये एहसास हो कि आपने ख़रीदी है किताब, ये नहीं कि पापा ने ख़रीद के दे दी, बाबा ने ख़रीद के दे दी। आप अपने शौक़ से अपने ज़ौक़ से किताब ख़रीदिए, मगर ये बता देते हैं कि किताब को चुना कैसे जाता है, इंतखाब कैसे किया जाता है। पहले मौजू देखिएगा, वाह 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 वाह, और फिर सिर्फ मौजू ही ना देखिएगा। उमूमन ये होता है कि अब आजकल हर मौजू पर कोई भी लिख देता है, एक है किताब लिखना और एक है किताब बनाना। किताब लिखना बहुत मुश्किल काम है, एक सफ़ा लिखने के लिए सैकड़ों और कभी कभी हजारों सफ़े पढ़ने पड़ते हैं अगर कोई ज़िम्मेदार लिखने वाला है, एक सफ़ा लिखने के लिए। मगर किताब बनाने के लिए कोई मुश्किल नहीं है, 10-20 किताबें दूसरों की जमा की, एक नई किताब बन गई। और कभी कभी तो किताब बनाने वालों को इतना भी शऊर नहीं होता कि कट पेस्ट करना कैसे है, कहाँ से इख्तिबास लेना है, कितना इख्तिबास लेना है, जुमला बंदी दुरुस्त हुई या नहीं हुई, गिरह सही लगी या नहीं लगी, चूल बैठी या नहीं बैठी। किताब बनानी है, किताब बनानी है, किताब बन गई। तो मौजू पहले देखिए, उसके बाद देखिए मुसन्निफ कौन है, मुसन्निफ उस मौजू वाला है या नहीं, फिर उस मौजू की दुनिया में उसका रुतबा क्या है, वो खुद मुब्तदी है या मुतवस्सित है या मुंतही है, वो मुहक्किक है या गैर मुहक्किक है, वो मुकल्लिद है या मुज्तहिद है। तो राहें बता दी कि इस तरह किताब इंतखाब करते हैं, अब जाइए आप इंतखाब कीजिए। अगर सिर्फ पैसा देकर भेज दिया तो लुत्फ हुआ अधूरा, शफ़क़त पदरी का इजहार तो हुआ मगर अधूरा इजहार। वो बच्चा पैसे को ज़ाया भी कर सकता है, मगर पैसे देने के बाद फिर ये हिदायतें दे देना कि किताब कैसे इंतखाब कीजिएगा, ये है कमाल लुत्फ। पैसा भी दे दिया, इख्तियार भी दे दिया, रहनुमाई भी कर दी, अब वो पूरी सरशारी के साथ जाएगा और इंतखाब करके लाएगा, और अब जो इंतखाब करके लाएगा तो बस जरा 19-20 का फर्क तो हो सकता है, मगर मुकम्मल तौर पर खता में मुब्तला नहीं हो सकता। मुकम्मल तौर पर वही खता में मुब्तला होगा जो फरमा बरदार न हो। Bye.
वही खता में मुबतला होगा जो फरमा बरदार ना हो। और भी एक मंजिल है कि अगर खता हो गई है, खता हो गई है, नाफरमानी हो गई है, तब भी ये इम्कान है कि माफ़ी तलब कर ली जाए, माज़रत पेश कर दी जाए, सहवो निस्यान की बात कर दी जाए। मगर अगर कोई अपनी खता पर इसरार करे खता ही को अपना दुर्रे इम्तियाज समझे, कोई कहे कि होगी वही आपके पास, हमारे पास भी खताए इज्तिहादी है, कहाँ खताए इश्तिहादी। असल वही के मुकाबले में इश्तिहाद की ज़रूरत नहीं है, चे जाए के खताए इश्तिहादी। बहरहाल अर्ज सिर्फ ये कर रहा था कि जब लुत्फ किया जाए तो कमाल है लुत्फ के साथ। आपने बच्चे को पैसे दिए, उसके बाद समझाया कि मौजू का इंतखाब कीजिए, मुसन्निफ़ का इंतखाब कीजिए, तीसरी चीज़ भी बताई जा सकती है, फिर देखिए कि उस मुसन्निफ ने वो किताब जो लिखी है वो किस सतह के रीडर के लिए लिखी है। उसकी जबान कैसी है। एक ही मुसन्निफ अगर वो मुहक्किक और मुंतही है अपने मैदान का, तो मुमकिन है कि उसने प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए भी लिखा हो, उसने हाई स्कूल के बच्चों के लिए भी लिखा हो, और ग्रेजुएशन और मास्टर्स के स्टूडेंट्स के लिए भी लिखा हो। मगर एक मुसन्निफ होने के बावजूद हर सतह के स्टूडेंट के लिए उसकी ज़बान मुख्तलिफ होगी। किताब उठाकर देखिएगा आपकी समझ से मुताबिकत रखती है उस किताब की ज़बान या नहीं। अपनी सतह से बुलंद होकर अगर पढ़ना चाहा तब भी गलती हो सकती है। और अपनी सतह से नीचे उतर कर अगर मुताले में मसरूफ रहे तो भी उम्र का जिया है, तो भी नुकसान होगा। हैं ये सब हिदायतें जो आप दे रहे हैं, तो क्या ये हिदायतें उसके इख्तियार की बंदिश है। क्या बच्चा कह सकता है कि आप तो मुझे गुलाम बना रहे हैं, आप तो मेरी फिक्र और अक्ल को मुअत्तल कर रहे हैं। नहीं, जैसे जैसे उसे हिदायत मिलेगी वो खुद खुश होगा और आपकी शफ़क़त की दाद देगा, मेरे बाबा किस कदर मेहरबान हैं, बाबा किस कदर दानिशमंद हैं, बाबा किस तरह तरबियत कर रहे हैं। ऐ एक बच्चा अगर बाप से हिदायतें पाए तो शुक्र अदा करता है। कैसी है वो उम्मत जो नबी से हिदायत पाए और शुक्र अदा न करे। यहाँ तक गुफ्तगू आ गई तो मैं वो जुमला अर्ज कर दूँ कि परवरदिगार आलम ने पहले इरादा दिया, इख्तियार दिया, और आपको जमादात से, नबातात से, हैवानात से बुलंद किया, इंसान बनाया। इंसान बनाने के बाद ज़रूरत थी अज़राह लुत्फ, लुत्फ करम इलाही का तकाजा ये था, अज़बाब लुत्फ वाजिब था उस पर कि वो राहें भी दिखाए। राहें दिखाने के लिए उसने वही नाजिल करवा, नबुवत अज़राह लुत्फ, अज़राह लुत्फ, अज़राह करम, वही नाजिल फरमाई, नबी भेजे, हादी भेजे, इंसानों को बताओ कि वो आज़ाद हैं मगर अपनी आज़ादी का इस्तेमाल कैसे करें, इंसानों को बताओ कि वो मुख्तार हैं। देखिए किसी के सामने आप, कोई आपके घर आए मेहमान और आप उसके सामने एक ही चीज़ रख दीजिए लाकर, जो भी बिसात हो, जो भी मैसर हो। आजकल एक हलाल मशरूब बहुत आम है जिसे चाय कहते हैं। आपने चाय बनाई लाके रख,
चाय ला के रख देने के मानी दोनों हो सकते हैं, या तो आप अपनी मजबूरी का एहतराफ कर रहे हैं कि मेरे पास जो था वो हाजिर है अब कुछ नहीं है, या आने वाले की के ज़ौक, उसके इख्तियार या उसके एजाज़ व इकराम का ख्याल नहीं है कि आपने आज के दस्तूर के मुताबिक पूछा नहीं कि आप चाय लेंगे या कॉफ़ी लेंगे, आप ठंडा लेंगे या गर्म लेंगे, हैं? ये पूछना एक तो एजाज़ है कि हम आपकी तवाज़ो उस तरह करना चाहते हैं जिस तरह आप पसंद करें, अखलाकी कदरें हैं तो ये बातें अच्छी लगती हैं, अगर सरमाए का इजहार है तो बुरी लगती है। अमल एक होता है, अमल एक होता है बज़ाहिर, उसके अंदर जो स्पिरिट है, जो रूह है, रूह है अमल, वो नियत से ताल्लुक़ रखती है। अगर कोई मेहमान आया और आपने पूछा जनाब क्या लेंगे, ये बताइए हिंदुस्तान से आया हुआ लीची का जूस पेश करूं या अमेरिका से लाया हुआ कोई और मशरूब पेश करूं या पाकिस्तान का बना हुआ ये मशरूब पेश करूं, तो इसके मानी ये हैं कि माशाल्लाह आप अपने सरमाए का इजहार कर रहे हैं। और अगर ये है कि आप क्या पसंद करें, तो एक तो उसका एजाज़ है और दूसरी उसको साहिब इख्तियार करार देना है। उसको साहिब इख्तियार करार देना है। अभी फर्ज कीजिए पूछा भी नहीं, चुन दिए, चुन दी नेमतें दस्तरखान से, आप जो पसंद करें, ये जो आप जो पसंद करें वाली बात है। और फिर अगर कोई अजनबी है मुझ जैसा जो देहातों में रहा, मदरसों में रहा, नई दुनिया में झांक कर देखा तक नहीं, उसे मालूम ही नहीं कि खाने की कितनी किस्में हैं, चाइनीज़ डिशेस कैसी होती हैं, मैक्सिकन फूड कैसा होता है, अमेरिकन पज़ीराई कैसी होती है और जापानीज़ कैसी होती है, तो जो लायक हमारे दोस्त हैं वो बताते हैं कि देखिए इसका इस तरह इस्तेमाल ये जो बताने का तरीका ये भी असबाब लुत्फ है, यानी हम आपकी तवाज़ो भी करना चाहते हैं पूरे एजाज के साथ, इख्तियार भी देना चाहते हैं, फवायद बता देते हैं, नुकसानात बता देते हैं, अब आप जो इख्तियार करें नेमतें आपके सामने हैं। परवरदगार आलम ने ये कायनात बनाई, कायनात बनाने के बाद इम्कान दर इम्कान, इम्कान दर इम्कान, इम्कान दर इम्कान, न जाने कितनी नेमतें पिन्हा कर दी और उसके बाद ये सारी नेमतें इंसान के लिए वक्फ कर दी और वक्फ करने के बाद इंसान को इरादा और इख्तियार अता किया, इरादा और इख्तियार अता करने के बाद वही भेज दी, नबूवत भेज दी और कहा बताओ इन्हें क्या चीज क्या हकीकत रखती है, क्या इंतखाब करें क्या इंतखाब न करें। नबूवत अक्ल बशरी को सल्ब नहीं करती परवान चढ़ाती है, नबूवत इख्तियार बशरी को सल्ब नहीं करती इख्तियार की तरबियत करती है, इख्तियार को परवान चढ़ाती है। तुम इफ्तिखार करो, फख्र करो कि तुम्हें शरफ़ नबूवत से नवाजा गया, नबी की हिदायत मिली आपको, इस पर शुक्र का सजदा। वही नाज़िल एक मरहला और बस एक दो जुमले में अर्ज़ करूँ, चूँकि ख़ुद मेरे मुअय्यन करदा वक्त के मुताबिक वक्त ख़त्म हो चुका है। हमारे बानी अज़ा की ख्वाहिश तो ये होती है कि पूरा अशरा एक ही दिन पढ़ दूँ, लेकिन बहरहाल मेरी अपनी सेहत की मजबूरियाँ हैं, मेरी आवाज़ की मजबूरियाँ हैं, तो मुझे
अपनी तबीयत पे लगाम लगानी पड़ती है। बहरहाल एक मसला हो, ज़रा एक कदम गुफ्तगू आगे बढ़ती है। नबूवत हमारे इरादे के लिए एक खराज तहसीन है। नबूवत हमारे इख्तियार की को परवान चढ़ाने के लिए एक लुत्फ़ किबरियाई है। लुत्फ़ किबरियाई एक करम इलाही है। और इससे एक मसला और हल होता है, बहुत बड़ा मसला, और वो मसला ये है कि इंसान के पास अक्ल है, इंसान के पास नफ्स है, इंसान के पास ख्वाहिशात हैं, इंसान के पास इख्तियार है। अगर हर इंसान मुआशरे इंसानी की तंजीम अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक करे तो कभी अमन बरकरार नहीं हो सकता। मैं अपनी ख्वाहिश के मुताबिक मुआशरे को मुनज़्ज़म करूँगा, आप अपनी ख्वाहिश के मुताबिक मुआशरे को मुनज़्ज़म करेंगे, कोई और अपनी ख्वाहिश के मुताबिक मुआशरे को मुनज़्ज़म करेगा, और ख्वाहिशात का टकराव होता रहेगा। ख्वाहिशात का टकराव होता रहेगा, बेअमनी रहेगी, जंग रहेगी, बेचैनी रहेगी, फसाद रहेगा। और इसलिए ज़रूरी यह है कि हम अपनी ख्वाहिश और जो अपनी ख्वाहिश से गुफ्तगू करें वो कभी न तो नबी बन सकता है, वाह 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 वाह, न नबूवत के करीब पहुंच सकता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इसीलिए वही नाजिल की गई, कहा गया कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलै, हमारी तरफ वही आती है, और वही आती है किस शान से, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। ये वो है कि जो अपने हवाए नफ्स से कोई गुफ्तगू ही नहीं करता, अपनी ख्वाहिश नफ्स से कोई गुफ्तगू नहीं करता, जो अपनी ख्वाहिश नफ्स से गुफ्तगू नहीं करता वही कहता है कि जो वही नाजिल हो वही मुआशरे को मुनज़्ज़म कर सकता है, वही अमन आलम बरकरार कर सकता है। बहुत कुछ अर्ज कर सकता था इस मरहले पर, मगर अब कल आज एक बात और अर्ज कर दूँ, साहिब वही भी नहीं बन सकता कि जो नफ्स परस्त हो। वाह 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 वाह। नबूवत उसके पास नहीं आ सकती जो हवाए नफसानी का शिकार हो। वाह वाह वाह। और नबूवत के करीब भी कोई नहीं पहुंच सकता जो नफ्स परस्त हो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इसीलिए नबूवत की जानशीनी उसे मिलती है, नबूवत इसे उसे मिलती है जो हवाए नफ्स रखते हुए भी, नबूवत उसे मिलती है जो नफ्स रखते हुए भी हवाए नफ्स से काम न ले, वो नबी होता है। और वसी नबी वो होता है कि जो नफ्स रखते हुए अपना नफ्स ही फरोख कर दे। नफ्स फरोख कर दे, वमन यशरी नफ्सहु इब्तिगा मरदातिल्लाह, कौन है कि जो अपने नफ्स को बेच देता है अल्लाह की मर्जियों को हासिल करने के लिए। और जब ऐसे लोग होते हैं तब उन्हें मुश्ता सुनाया जाता है, वमा तशाउन इल्ला इंशाअल्लाह, तुम तो कुछ चाहते ही नहीं हो, बस वही चाहते हो जो अल्लाह चाहता है। चाहते रखी मगर हमारे लिए तकाजा ये रखा कि हम अपनी चाहत से उस चीज़ का इंतखाब करें जो मर्जी महबूद के मुताबिक हो। मर्जी महबूद के मुताबिक क्या शय है? वही शय है जो हमारे लिए मुफीद है, जिसमें हमारी हमारे मुस्तकबिल की हिफाजत है, जिसमें हमारा अंजाम बखैर हो सकता है, वही मर्जी महबूद है। वरना महबूद की मर्जी इसके अलावा कुछ नहीं है, इसके अलावा कुछ नहीं है। और जहाँ ये चीज़ें थीं, जहाँ वही आई, वहाँ आसार वही लोगों ने देखे। अभी मैंने दौरान तकरीर एक जुमला कहा था कि देखने वाला ऐसा भी था जिसने कहा कि हम तो वही का नूर देखते हैं, हम तो वही की खुशबू सूंघते हैं, नबूवत की खुशबू महसूस करते हैं, लेकिन फर्जंद रसूल हज़रत अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन ये
मदीने से मक्के और मक्के से करबला तक जा रहे हैं। तो एक मकाम पर एक शख्स मिला, मालूम है उससे जुमला क्या कहाया? कहा, काश मेरे भाई तुम मुझे मदीने में मिले होते तो मैं अपने घर में तुम्हें जिब्राइल के आने के आसार दिखाता। आसार वही, काश तुम मदीने में आए होते तो मैं अपने घर में वही के आसार दिखाता, जिब्राइल के आने जाने के आसार दिखाता। उसूल काफ़ी में है ये रिवायत, दूसरी बहुत सी किताबों में है ये रिवायत, सनद के एतबार से भी मोतबर है ये रिवायत। इमाम हुसैन ने फरमाया, हम तुम्हें वही के आसार दिखाते, वही के आसार। हुसैन को वो घर छोड़ना पड़ा जिसमें आसार वही महफूज थे, जिसमें आसार नबूवत महफूज थे, जिसके दरो दीवार में नबी करीम की खुशबू बसी हुई। मालूम है ना, सीरत की किताबों में, शमाइल की किताबों में महफूज है, हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद मुबारक व मुकद्दस में वो खुशबू थी, वो नखत थी, कि आप किसी रास्ते से गुजर जाते थे तो कई दिनों तक लोग खुशबू महसूस करते थे। इधर से अल्लाह का रसूल गुजरा है, उस घर का क्या आलम होगा जिसमें रसूल रहते थे, उस घर का क्या आलम होगा जिसमें सुबह शाम रसूल आते थे, उस दर की क्या कैफियत होगी जिस दर को पकड़ के, चौखट को पकड़ के रसूल रोज़ाना सुबह की नमाज से कबल कहते थे, अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत, ऐ अहले बैत तुम पर सलाम। ये रिवायत अजरकुम अलल्लाह। वो चौखट, हम जब मदीने जाते हैं तो बेख्तियार जी चाहता है चौखट को बोसा, क्यों याद आ जाती है वो चौखट जिस चौखट पे हुजूर ने हाथ रख कर कहा था अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत। हुसैन को ये गम रहा, काश तुम मदीने में मिले होते तो हम तुम्हें वो आसार दिखाते जो आसार जिब्राइल के आने जाने के आसार थे, वही के आसार थे। और ये भी कल अर्ज़ कर चुका कि खुद जो मदीने में थे उनको आसार नबूवत किस तरह दिखा, जनाब उम्मे सलमा से किस तरह रुखसत हुए, जनाब उम्मे सलमा से किस तरह रुखसत हुए, जनाब उम्मे सलमा के पास पहले से वो मिट्टी मौजूद थी, वो तुर्बत जो जिब्राइल ने पैगंबर को दी थी, पैगंबर ने जनाब उम्मे सलमा को दी थी। और उसके बाद खुद अपने तसर्रुफ से, पहले पढ़ चुका हूँ, खुद अपने तसर्रुफ इमामत से, तसर्रुफ विलायत से, इमाम ने भी एक मुट्ठी खा के करबला जनाब उम्मे सलमा को दी और रुखसत हुए ये कहते हुए कि मादरे गिरामी मेरे नाना खबर दे चुके हैं, आपको जिस बात से वहशत होती है मुझे उस बात का इल्म है, मैं वहीं जा रहा हूँ जहाँ मुझे कुर्बानी पेश करनी है। और बस बात यहीं तक नहीं है, एक दो जुमले और समाअत फरमा लीजिए, ये मुस्तनद तारीखों में मौजूद जुमले हैं कि बहुत से अस्हाब आए, बहुत से अजीज आए और उन्होंने कहा, आका अगर जाना ही है तो तन्हा जाइए, या बना रसूलल्लाह ए फरजंद रसूल, या अबा अब्दुल्लाह ए अबू अब्दुल्लाह, कोई कहता था या अखा ए मेरे भाई जाना है तो तन्हा जाइए, मर्दों को साथ ले जाइए, औरतों को साथ न ले जाइए। फिर इजहार वही हो रहा है, वो अमानत वही जो पैगंबर से हुसैन तक पहुंची थी, क्या कहते हो, शा अल्लाह अन यराहुन सबाया, हमें मालूम है अल्लाह की मर्जी यह है कि इन्हें असीर देखे।
हमें इल्म है ये असीर होंगे, ये अहले बैत असीर होंगे। और उसके साथ साथ बार बार ये जुमला फरमाया है, बार बार ये जुमला। अभी मैंने कहा हुसैन किसके बेटे हैं? अली के बेटे हैं। अली अपना नफ्स बेचने वाले अली, मर्जी खुदा खरीदने वाले अली। हुसैन का जुमला मदीने में भी है और मक्के में जो खुतबा दिया है उसमें एक जुमला है, कहते हैं रिज़ाल्लाहि रिज़ाना अहलल बैत, अल्लाह की रजा हम अहले बैत की रजा है, अल्लाह की मर्जी हम अहले बैत की मर्जी है। इस शान से निकले हैं, इस शान से निकले हैं। आज दो मुहर्रम हो गए, क्या क्या रिवायतें पढ़ी जाएं, क्या क्या न पढ़ी जाएं, क्या मुसीबतें याद दिलाई जाएं, क्या मुसीबतें याद न दिलाई जाएं। वक्त कम है, चंद दिन हैं, बातों बातों में गुजर जाएंगे। दो मुहर्रम, बाज़ रिवायतों में बाज़ मुअर्रिखीन ने लिखा है कि बुध का रोज़ था, बाज़ ने लिखा है जुमेरात का रोज़ था, और ये ज़्यादा करीन हकीकत है कि जुमेरात का रोज़ था दो मुहर्रम, जब सरकार सैयद शुहदा का काफिला बढ़ते बढ़ते रुक गया। रुका, रोका गया और ने आगे बढ़कर रोका। सरकार सैयद शुहदा ने कहा ये जगह कौन सी है, मुख्तलिफ नाम बताए गए, आप पूछते रहे और भी कोई नाम है, और भी कोई नाम है, और भी कोई नाम है। किसी ने कहा फरजंद रसूल, इसका नाम करबला भी। कहा बस मेरी मंजिल आ गई, यहीं हमारे खैमे लगेंगे, यहीं हमारा खून बहाया जाएगा। नाके बिठाए गए और खैमे लगाए गए। रिवायतों में है कि खैमे लग गए, लेकिन एक मर्तबा एक ऐसी हवा चली कि करबला की खाक उड़ के मशाम मुबारक व मुतहर ज़ैनब तक पहुँचा। वो गुबार जो बीवी के चेहरे पर पड़ा, वो गुबार जो बीवी के मशाम मुबारक तक पहुँचा, बीवी ने एक मर्तबा रोते हुए कहा कि कोई मेरे भाई को तो बुला दे। उधर बीवी अपने खैमे के दरवाजे तक आई तो देखा कि सरकार सैयद शुहदा तलवार साफ कर रहे हैं, सैकल कर रहे हैं, कभी टहलते हैं और चंद अशआर अपनी जबान पर पढ़ रहे हैं कि जिन अशआर का मज़मून ये है कि उसमें हुज्न व अलम है, मौत का तज़किरा है, मौत का तज़किरा है। मौका नहीं है कि मैं वो अशआर आपको सुनाऊँ, वक्त गुज़र चुका, वक्त गुज़र चुका, एक साथ गुज़र चुकी। बस वो अशआर सुने, वो मज़मून सुना और उसके बाद भाई को बुलाया। बुलाने के बाद कहा भैया यहाँ अजब खुशबू है, इस मिट्टी में, इस सरजमीन पर अजब खुशबू है, अजब कैफियत है, वहशत हो रही है, मेरा दिल मुस्तरिब है। सरकार सैयद शहदा ने, अली की बेटी थी ज़ैनब, ज़ैनब के ऊपर जिम्मेदारियाँ भी आने वाली थी, इसलिए कुछ छुपाया नहीं। कहा बहन ज़ैनब, अरे यही करबला है, यहीं हम ज़बह किए जाएंगे, यहीं हमारे बच्चे ज़बह किए जाएंगे। बीवी ने ये सुना और सुनने के बाद मदीने का रुख किया, वा मुहम्मदा वा अलिया। कहा भैया अरे मैंने बचपन से आज तक कितनी मुसीबतें देखी, रसूलुल्लाह की वफ़ात देखी, अपनी मादर गिरामी फातिमे जहरा की वफ़ात देखी, मैंने अपने बाबा की वफ़ात देखी, मैंने भाई हसन का जनाजा उठते हुए देखा। भैया अब अपनी सुनानी न सुना। बाज रिवायतों में आए, बाज रिवायतों में गालिबन नासुख तवारीख में आए कि जनाब बीबी ज़ैनब इसी मौके पर गश खा के गिर गई। इधर बीबी को गश आया, उधर हुसैन ने पानी छिड़क कर बीबी को होश दिलाया।
عفواً بقضائه وتسليماً لأمره. فروردگار ام علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، معبود ہمیں برکات نبوت سے متمتع اور مالا مال فرما، پروردگار ہمیں فیضان ربوبیت سے مستفید فرما، معبود انسانوں کی بھلائی کر، پروردگار مسلمانوں کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے، معبود انسانیت کا راہ رہی ہے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم بھر،